अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सुहेल इकबाल हबीबी होल्डिंग्स के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं आर्केडिया मॉल रेजिडेंशिया की कंस्ट्रक्शन साइट पे और आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन की अपडेट। डिगिंग तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है और अब इसकी बोरिंग का काम हो रहा है। ये टैंक्स की बोरिंग हो रही है। अगर आप भी ऐसे कंस्ट्रक्शन होते प्रोजेक्ट में अपनी इन्वेस्टमेंट सिक्योर करना चाहते हैं, जो कि सिर्फ 4,90,000 रुपये से आप अपनी रेजिडेंशियल अपार्टमेंट और कमर्शियल आउटलेट बुक करवा सकते हैं, तो आज ही स्क्रीन पे दिए गए नंबर से रब्ता करें और अपने अपार्टमेंट या कमर्शियल आउटलेट के मालिक बने। Habibi Holdings, your partner in real estate success.